नेक्स्ट बहुत बड़ी मिस्टेक वो है दोस्तों, आप अपने पौधों को सही लाइटिंग नहीं दे रहे हैं, सनलाइट नहीं दे रहे हैं। हर पौधे को खाना बनाने के लिए सनलाइट की रिक्वायरमेंट रहती है। सनलाइट से वो फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं और अपना खाना बना पाते हैं। अगर आप अपने बेडरूम में या फिर आप गेस्ट रूम में रख देंगे जहां पर बिल्कुल भी लाइट नहीं आती, जनरली मैंने देखा है लोग अपने टीवी सेट के ऊपर रख देते हैं ताकि उनको अच्छा लगे, बट वो पौधों के लिए बहुत खराब है और वो कुछ ही दिनों में अपनी सारी पत्तियां गिरा देगा या फिर पौधा ही मर जाए, क्योंकि वो पौधा खाना ही नहीं बना पा रहा है। तो बेस्ट होता है दोस्तों मॉर्निंग की 1 घंटे की सनलाइट, या फिर ऐसी लोकेशन पर रखें जहां पर ब्राइट लाइट आती हो। और हाँ, आउटडोर पौधों को इंडोर पौधे मत समझना, क्योंकि जैसे ही आप उनको इंडोर लाएंगे वो डेफिनेटली 1-2 दिन में ही खराब होने लग जाएंगे।